अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू अ न्यू वीडियो। आज का वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट रहेगा। आज है हम लोग पूना में हम लोग हैं पूना गोट फार्म पे, और हम हैं इस फार्म के ओनर संपत सर के साथ में। आपको एक बहुत ही यूनिक चीज़ें जानने मिलेंगी अबाउट गोट फार्मिंग। संपत सर हमारे साथ ही हैं। गुड मॉर्निंग सर, हाउ आर यू? नमस्ते सर। नमस्ते। सो सर, हमारे फार्म कब से है बेसिकली? सर मेरा फार्म मई 2013 से है। पहला शिक्रापुर में था, वो भी चालू है, लेकिन ये थोड़ा सिटी में लोगों को दूर पड़ता था, इसलिए मेरा इधर जगह था, तो इधर मैंने अभी तीसरा कुर्बानी कर रहा हूँ। इसमें तीसरा कुर्बानी का टाइम मेरा है। हमारा मेन पर्पस क्या है फार्म का? सर मेन पर्पस अपना 3 फार्म पे काम करते हैं। 1 नंबर का प्रायोरिटी अपना ब्रीडिंग के लिए रहता है। 2 नंबर में जो भी बकरा अपना बनता है वो कुर्बानी के लिए बनता है, और 3 नंबर का जो प्रायोरिटी है, हम लोग पलाई देते हैं एक्सक्लूसिव बकरे के लिए। जी। सो ब्रीडिंग इज द फर्स्ट थिंग ना? ब्रीडिंग इज द फर्स्ट थिंग। और जो मैं ये भी सब आपका ब्रीडिंग ये रिजल्ट सर बेसिकली इसमें से आप समझिए कि ये जो बकरा आपके सामने खड़ा है, इसमें से दो सोजर छोड़ के बाकी सब माल अपने फार्म का है। मैंने ये जो बकरे आप लोग, ये लोग बच्चे आपको दिख रहे हैं जी, ये बच्चे पिछले साल कुर्बानी के सेल करने के लिए लायक नहीं थे, यानी आप समझो छोटे थे, 20-25 किलो पे थे। अभी इसका एवरेज पट्टी रहेगा 95 से 100 के 95 to 100 के जी रहेगा। और मैंने अपनी तो लाइफ में उस्मानाबादी को इतना वेट गेन करते हुए नहीं देखा हूँ कभी। हाँ, तो सर उस्मानाबादी का क्या रहता है? उस्मानाबादी का मैक्सिमम बॉडी वेट रहता है 55 kg जी। ये अपना रशीद इनको दिखाओ, आप चलो मैं आपके साथ सकता हूँ। उस्मानाबादी का मैक्सिमम बॉडी वेट रहता है 55 kg, 2 साल में बनता है। लेकिन आपका कंसेप्ट ऐसा है, ये उस्मानाबादी का बोर क्रॉस किया हुआ बकरा है। अभी ये 1 साल में, अभी 104 kg पे है जी। तो ये 1 साल में हमारा ऐसा कंसेप्ट रहता है कि 18 महीने में कौन सा भी बकरा रहेगा तो 80 क्रॉस करना चाहिए। जो कभी 90 जाता है, कभी 90 जाता है, जैसा ये 104 है, तो हम लोग उसको हमारा बोनस समझते हैं। ग्रेट। हाँ, लेकिन वो आप खाली वेट के ऊपर मत जाइए, उस बकरे का शाइनिंग भी देखिए आप, क्योंकि हमारा फीडिंग जो है, फीडिंग के ऊपर हम लोग शाइनिंग लाते हैं बकरे में। और बकरे का प्रॉब्लम अभी ये शुरुआई देखिए आप, शुरुआई का शाइनिंग देखिए आप, सामने से फोकस कर सकते हैं। और ये देखो, ये अपना एक यूनिक बकरा है। ये जो यूनिक बकरा है बिक गया है, तो बिकने के बाद भी लोग पलाई के लिए मेरे पास ही रखते हैं। 4 महीने पहले बिक गया है। ये बोर क्रॉस में है भी? ये बोर क्रॉस में है, लेकिन सर 75% बोर है। ठीक। ये भी 100 क्रॉस करके गया। ठीक। लेकिन इसका भी उम्र जो है अभी 4 दांत पे है। ये 2 दांत पे 86 kg था, तो 86 kg का 2 दांत पे बकरा रहना ये बहुत मुश्किल रहता है। नहीं, सही बोला आपने। हाँ। एक आध उस्मानाबादी भी दिखाइए। वो काला वाला दिखाओ उनको। ये ऐसा लगता है जैसे भराई के बकरे हैं। तो वही तो वो लोगों को लगता है कि भराई का बकरा है, लेकिन ये मुंह से खाता है अपना। वाह, देखो ये बकरा जो है ना, ये बकरा भी देखो, इसका छाती आप देखिए, इसका शाइनिंग देखिए, इसका कलर देखिए, कुछ भगाई नहीं किया हुआ है, कुछ नहीं है। ये 50% बोर और 50% उस्मानाबादी है। इसने पूरा फीचर लिया है, इसका कलर लिया उस्मानाबादी का और सिंग लिया बोर का। हाँ। लेकिन इसकी जो खूबसूरती है ना, ये खूबसूरती आपको मैं बोलता हूँ कि मेरे जैसे खूबसूरती आप कहाँ भी मुझे को दिखाओ जी। अपना मेजर एवरेज रहता है कि 18 महीने में बकरा जो है, 18 महीने में बकरा 180 किलो के ऊपर जाना चाहिए। मेरे यहाँ जनरली 90 तक जाता है, एवरेज का 90 पड़ता है, 90-100 का एवरेज पड़ता है। अगर मैं कुर्बानी के गोट्स की बात करूँ, हाँ। तो अगर मुंबई या दूसरी जगहों से कोई खरीदता है तो डिलीवरी पॉसिबल है यहाँ सर से? हम लोग डिलीवरी देते हैं, मुंबई में डिलीवरी जाता है। अभी मेरा 26 तारीख को गाड़ी मुंबई जाने वाला है, तो अगर कोई इसमें से बाय कर ले वीडियो देख के, तो आप यहाँ से भेज देंगे? भेज देते हैं। लेकिन हम लोग क्या करते हैं सर, अभी जिसको ज्यादा बकरे के बारे में पता रहता है वो बकरा खरीदता है, लेकिन हम लोग जनरल लोगों को बोलते हैं कि साहब आप एक बार आ जाओ देख लाओ अपने, क्योंकि क्या होता है, हर एक का थोड़ा सेंटिमेंटल इशू रहता है, क्योंकि हर आदमी, हमारा भाई हर कुर्बानी के लिए खरीदता है, तो उधर बकरा मिलने के बाद उसको नाराज नहीं होना चाहिए, और उसको बोलते हैं कि आप एक बार देखो, मैं डिलीवर कर दूंगा। ये ज्यादा दूर भी नहीं है, पूना के अंदर ही है बेसिकली। अभी देखो, मैं भी भिवंडी गया था 1-1.5 महीना पहले, मेरे कुछ दोस्त थे उधर, उनका गोट फार्म है जी। तो भिवंडी जाने के लिए 2 घंटा लगता है और पूना आने के लिए 2.5 घंटा लगता है। सही बोले आप। तो ऐसा कुछ नहीं है कि पूना और ज्यादा फर्क है, पड़गा में फार्म है, लेकिन ये क्वालिटी आपको किधर नहीं मिलेगी। ये बकरा मेरे पास पूरा साल के लिए रहता है जी। और कितने टोटल बकरे अपने पास कुर्बानी? मेरे पास एक बार 400 बकरा रहता है, उसमें से कुर्बानी का हर साल अपने पास 150 से 200 बकरा रहता है। ठीक है। और पूरा साल मेरा सेल चलता है, ऐसा नहीं कि खाली कुर्बानी का सेल चलता है, पूरा साल अपना सेल चलता है। आप जैसा भी, ये तो खस्सी हो गए, तो इसमें अंडुल भी आप बेच देते हैं? अंडुल भी रहता है सर, अंडुल रहता है। अंडुल के लिए हम लोग सिंगल कप्पे में रहते हैं, क्योंकि अंडुल ज्यादा डिस्टर्ब करता है, इसलिए
रशीद इसको थोड़ा उधर लेके। और अगर मैं बात करूँ प्राइसिंग की, हाँ। तो कुर्बानी के गोट्स क्या प्राइसिंग प्राइस? का भी अपना रिजनेबल रहता है। हम लोग इतना अच्छा बकरा 400 रुपए से 450 500 रुपए केजी से बेचते हैं। ओके। सो अगर किसी को इसमें से कोई बकरा पसंद आता है, हाँ। लेकिन कम इसमें से, हाँ, इसमें से 1-2 बकरा बिक गया है, बाकी अवेलेबल है, वो मिल जाएगा। ओके। सो ये सब तो हैवी वेट बकरे थे, अभी हम लोग कुछ अभी हम और लोग क्या बकरे करते हैं, इसको जो है वो हेवी वेट इसलिए रखा गया है कि वो उनका थोड़ा जगह ज़्यादा लगता है जी। सो सर अभी हम लोग बाड़े के अंदर के बकरे देख रहे हैं। हाँ। ये भी लेकिन 65-70 और उसके ऊपर के ही लग रहे हैं। हाँ बराबर है सर। ये भी बकरा जो है ना, अपने यहाँ सबसे बड़ी खासियत क्या है कि अपने पास कौन सा भी बकरा दांत आने तक 50 केजी के क्रॉस कर जाता है, लेकिन उसका जो क्वालिटी रहता है ना, उसके ऊपर अपना ज़्यादा रहता है। हमारा फीडिंग सिस्टम जो है ना जी, उसके हिसाब से करते हैं। तो आपको बकरा में, मैं नहीं बोलता हूँ, मेरा फीडिंग सिस्टम बकरा बोलता है, आपको समझ में आएगा, बकरा बोलता है। लेकिन बकरा का क्या है, हमारे पास आप पूरा बाड़ा देखो, यहाँ आपको कोई बीमार नहीं दिखेगा। तो पूरा बाड़ा देखो, यहाँ आपको कोई बास नहीं आएगा। तो एकदम एक्सक्लूसिव बकरे का जो पलाई है हम लोग करते हैं। अभी ये समझो छोटा बोर वाला मेरा बोर क्रॉस है, तो इसको अभी 1 साल का हुआ है। वो जो काला वाला, अच्छा 1 साल का हुआ है। हाँ, 1 साल का हुआ है, दांत आया है उसको। रशीद भाई काला वाला लाओ ना काला थोड़ा। वाला। लेकिन अभी देखो शाइनिंग देखो, हाँ। अभी ये खाली बोर क्रॉस करने की वजह से होता है। और इसका शाइनिंग देखो, अगर इसको मैं रखता हूँ इस साल, हाँ। मेरा प्रॉब्लम क्या है सर, मेरे पास कस्टमर क्या होता है, बकरा रखते ही नहीं, लेके जाते जी। अभी मेरे पास ऐसा लास्ट ईयर 30-40 बकरा था, लेकिन क्या होता है, बीच में किसी का कुछ शादी रहता है, कुछ फंक्शन रहता है, तो लोग अपना 1-2 बकरा लेके जाते हैं। क्योंकि हमारा क्या है सिस्टम, इस तरह मेरा बहुत अलग है। अभी इसमें से समझा ये रशीद ने पकड़ा वो बकरा, इसका कुछ बीमारी हो गया, उसको मैंने एक इंजेक्शन दिया, तो मैं 3 महीना बकरा बेचता नहीं सर। हाँ। तो अपना क्या है कि आपने किसी को पॉइजन नहीं खिलाने का है। बराबर। आपने क्या होता है, अपने पास 400 बकरा इधर रहता है, 2 बकरा अगले साल के लिए, ईद के लिए बचता है, तो लेकिन पेन किलर देने वाला या एंटीबायोटिक्स दिया हुआ बकरा मैं बेचना नहीं चाहता। पहली बार अपने पास बकरा बीमार नहीं पड़ता है, लेकिन अगर गलती से कुछ उसको देना पड़ा लाइफ सेविंग के लिए, तो हम लोग उसको ये नहीं करते। ये बहुत अच्छी सोच है सर। लाइक हाँ हाँ। तो इसके लिए क्या होता है, नहीं जो भी करने का है ना, वो दिल से करने का, क्योंकि मेरे को जानवर का बहुत प्यार है। ये सेल जो है जानवर, अभी वो सामने वाला देखिए आप, तो उसका खाली इसको सांप को दिखाओ रे, वो उसका शाइनिंग देखो आप खाली। पूरा पिंक का है। ये पतीरा में है क्या? हाँ। नहीं, ये सोजेटी है, लेकिन वो क्या होता है कि अपने यहाँ कलर बदलता है बकरे का। वाह, कलर बदलता है। और ये नहाए भी नहीं, मैं बता दूं। बिल्कुल बिल्कुल। हम लोग क्या होता है, जो जैसा आप आएंगे तो बकरा नहलाने का, किसी को कुछ दिखाने का वैसी जरूरत ही नहीं अपने जी। ये लोग समझते हैं खुद होके। अभी देखो बहुत सारे बकरों के ऊपर गंदगी भी है, कि वो गंदगी करते हैं, लेकिन जो क्वालिटी है, जो शाइन है, उसके ऊपर हम लोग काम करते हैं। क्योंकि मेरे जैसा शाइनिंग वाला बकरा है ना, आपको किसके पास देखने के लिए नहीं मिलेगा। इसलिए मेरा जो कस्टमर है, पूरा मेरा कस्टमर का बेस जो है, मेरे को, मैं यहाँ से कभी कौन सा बकरा बाहर निकालता नहीं है। और पूरा के पूरा जो बकरा है, ये देखो सामने, उसने अभी उसको बोला तो मैंने लेके आया, तो पूरा बकरा इधर से सेल हो जाता है। यानी मैं देवनार नहीं लेके जाता हूँ, कहीं नहीं, ना पूना में कोंडवा में लेके जाता हूँ। समझो मेरा 2 बकरा बच गया तो मैं अगले साल बेचूंगा। हाँ। लेकिन मैं मार्केट में नहीं लेके जाता, क्योंकि मुझे इन्फेक्शन मेरे बाड़े में भी नहीं लाना है और लोगों को भी नहीं देना है। ठीक है। और दूसरा क्या होता है कि जब आप बाजार का माल लाते हो जी, तो क्या होता है, वो बीमार पड़ जाता है, मर जाता है। कुर्बानी के पहले लोग उसको इंजेक्शन दे के जिंदा रखते हैं। अपना बकरा घर लेके जाएगा तो बीमार नहीं पड़ेगा जी। अपना बकरा का क्या है, क्योंकि आपको हेल्थनेस, इनका हेल्दी दिखता है जी, और इनका हर तरह का खाना मिलता है, यानी खाने के लिए भी हम लोग सोचते नहीं है। ग्रेट। सो अभी हम लोग और भी कुछ बाड़े हैं, वो भी देख लेते हैं। अभी इसमें सर वो गुजरी खूबसूरत है, देखो आप, वो बोकुड़ है, अंडुल है ना? अंडुल, वो बिक गया है सर। ये भी 400-450 के रेट ये रेट अपना 400-450, ज़्यादा कुछ रहेगा तो 500, ऐसा रहता है। यानी क्या होता है कि अपना जो कस्टमर है ना, वो कस्टमर सब पुराना कस्टमर है जी। तो वो मेरे पास आता है तो साहब पिछले साल अपने इसने दिया था, मैं बोलता अरे ठीक है, तो इस साल मेरे को कुछ तो बढ़ा के दे दो। हाँ, नहीं तो ऐसा करके हमारा 2 से 4 हाँ 2 से 4 नहीं। बकरा का क्या है, 8 दांत का ऐसा कोई नहीं है। मेजोरिटी बकरा अपना 2 दांत पे रहता है, अगर कोई रहेगा तो 4 करते, अभी कुर्बानी के टाइम करता है 4। नेक्स्ट बाड़े पे चलें सर? हाँ चलो। सो नाउ वी आर इन द 3rd बाड़ा, और बोर से स्टार्ट करें सर। सो बोर आपकी, ये सर बोर जो है ना, अपना ब्रीडिंग वाला बोर है। अभी इस साल इनको भी निकालने वाले 2 ब्रीडिंग का बोर इधर रखा है। एक्चुअली वो सिंगल कप्पे में रखते हैं, लेकिन बीच में मेरे पास क्या हो गया,
कि सऊदी का एक मेरा दोस्त है, एक उन्होंने क्या किया, एक 8-10 बकरा पलाई के लिए इमीडिएट भेजा, और वो अंडुल है, कोटा है जी, इसलिए उनको सिंगल कप्पा अवेलेबल करने दिया। आपको दिखाता हूँ मैं आगे। मेरा बोर इतने एग्रेसिव नहीं होते ना? नहीं सर, बोर का क्या होता है, एग्रेसिव होता है बोर, लेकिन उसमें क्या होता है कि उनका मीटिंग के लिए दोपहर को लेके जाते हैं हम। हाँ, तो मीटिंग के लिए जब लेके जाते हैं तो वो शांत हो जाते हैं। सही है। लेकिन अपना बोर का क्वालिटी भी बहुत अच्छा है, बोर का ये भी मिलता है। और ये बाड़े में और भी बकरा था, लेकिन परसों एक डिलीवरी गया है, उसमें से 10-12 बकरा वो लेके गए। ठीक है, ये गुजरी बकरा है। हाँ, ये गुजरी है। तो गुजरी का भी क्या होता है कि गुजरी का लोग मेरे पास रखते ही नहीं ज़्यादा, क्योंकि गुजरी का क्या वेट बढ़ना बहुत अच्छा बढ़ता है। अभी मेरा दूसरा जो पिपड़ का फार्म है जोधपुर वाला, उसमें गुजरी बकरा मेरा ज़्यादा है। वाह, तो वो लॉकडाउन ये भी बोर है ना? नहीं पाया। हाँ, ये भी बोर है सर, ये ब्रीडिंग वाला बोर है। अच्छा, इसकी क्वालिटी कैसे बताएंगे ये आप? क्वालिटी सर इसमें समझ में आता है, देख के ही समझ में आता है। उसकी छाती आप देखिए, जैसा परसेंटेज बोलते हैं ना लोग, प्योर परसेंटेज है। तो ये भी आपने ब्रीडिंग के लिए रखा है? ये ब्रीडिंग के लिए रखा है, लेकिन अभी टाइम पास ये थोड़ा कुर्बानी का माल ज़्यादा है, इसलिए इस कप्पे में डाला है। क्योंकि मेरे पास क्या है, अभी ऑलमोस्ट 400 बकरा हो गया जी। और हमारा क्या होता है, जैसा कुर्बानी का टाइम आता है तो छोटे बच्चे, ये बड़ा बच जलने के बाद तो छोटे बच्चों को जगह मिलती है ज़्यादा। ठीक है। अभी देखो, अभी ये सामने वाला सोजेट देखिए आप, एक्सक्लूसिव बकरा है ना, आपको दिखता रहे। वो कॉर्नर का भी आप फोकस करते हैं। हाँ, तो उसमें भी देखिए, तो देखो कॉर्नर बहुत अच्छा। अभी आज ही इनका सबका पूरा एक बार नाखून निकालते हैं। अभी हम लोग क्या करते हैं, साल में 2-4 बार नाखून निकालते हैं, साल में एक बार इनका बाल कटवाते हैं। यानी जो आदमी को ट्रीटमेंट होना चाहिए जी, वो यहाँ मेरे बकरों को मिलता है। यानी खाने में हम लोग हर तरह का खाना देते हैं। उनको दाल मिलता है, उनको हरी पत्ती मिलता है, उनको मक्का मिलेगा, उनको जौ मिलेगा, उनको चना मिलेगा जी। ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं मिलता है, सब जगह सब मिलता है। ठीक है, हम लोग पलाई के लिए एक अलग वीडियो भी बना लेंगे। अभी कुर्बानी के और बकरे भी देख लेते हैं। इधर नाखून का तुम्हारा पकड़ पड़ा है, ये पोता है। वाह, तो सर ये भी एक लॉट है, राइट? हाँ, ये अपना एक लॉट है। इसमें से भी मिक्स बकरा है। यानी वो सामने वाला आपको दिखता है कोटा है, वो गुजरी है, सोजेट है, ये जो है। तो ये एक और लॉट है, ये थोड़ा कम वेट वाला लॉट, कम वेट वाला है। लेकिन उसमें से भी मेजर जो है 50 kg के दरमियान का लॉट है, वो भी सामने वाला कोटा है। पूना सिटी से तो काफ़ी आसान है यहाँ पर। सर, कितना टाइम लगता है? पूना सिटी से आप बोलो कि फिनिक्स मॉल जो पूना सिटी का विमान नगर का है जी, वहाँ से इधर आने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा 15 मिनट लगता है। 15 मिनट? हाँ, एक 8-10 किलोमीटर रहेगा। ये सिटी में है बिल्कुल, और हाईवे से जो अपना है वो आप समझे 100 मीटर अंदर है। कुछ टाइमिंग है सर कि आके लोग यहाँ बकरा परचेस मेरा करें? जनरल लोगों को रहता हूँ कि मैं यहाँ फार्म पे खुद रहता हूँ संडे के दिन। ओके। तो अगर लोगों को छोटा मोटा चीज़ अगर कुछ एक्सप्लेन करने का रहेगा तो मुझे अभी इसमें क्या है 8 साल का एक्सपीरियंस होगा। सही बात। तो मैं छोटा मोटा चीज़ जैसा कौन नया शुरू करने वाला है, क्या करने वाला है, तो उसको मैं बेटर समझाता हूँ। हाँ, तो लेकिन कुर्बानी के बकरे किसी को खरीदने हैं? मेरा मैनेजर रहता है सर, रहेंगे ना? दिन भर रहता है मैनेजर। ये बच्चे भी रहते हैं, समझिए ये सब बच्चे जो है अपने घर के ही बच्चे जी, यही बच्चे केयर करते हैं, इनको सब पता है। ठीक है, और वो इशू नहीं रहता है। तो आके बाय करके लेके जा सकते? हाँ, बाय करके लेके जा सकते हैं। अगर कोई अभी खरीद ले तो बकरा ईद तक दे हैव टू पे पलाई चार्जेस और फ्री में? नहीं सर, हम लोगों का कंसेप्ट क्या है कि हम लोग वो नहीं सोचते हैं कि आप समझो आपने बकरा आज खरीद लिया जी, तो जिस दिन डिलीवरी लेते हैं उस दिन कांटे पे डालते हैं, उसका वजन होता है, उसके वजन के हिसाब से जो रेट दिया हुआ रहता है उसका पैसा वो अकाउंट पे ऑनलाइन जमा करते हैं और इशू खत्म। ठीक है। सो ये सारे बकरे हमने देख लिए कुर्बानी के। विल मूव टुवर्ड्स द सेकंड वीडियो नाउ। यस यस। नंबर्स वगैरह मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। हाँ, हमारे फार्म के अलग नंबर्स होंगे, राइट? यस, नंबर है ना, और एड्रेस वगैरह एंड द लिंक ऑल्सो टू कम हियर। सो संपत सर, थैंक यू सो मच टॉकिंग टू यू। काफ़ी मज़ा आया आपसे एंड आगे बहुत सीखेंगे लोग, क्योंकि हम लोग ट्रेनिंग का भी कुछ वीडियो बताने वाले हैं। यस, ठीक है, थैंक यू सो मच।